स्वागत है आपका हमारे चैनल टाइडोन के एपिसोड अनबॉक्सिंग द टेक्नोलॉजी में। दोस्तों आपने अगर कोई अभी नया लैपटॉप लेने का प्लान किया है तो यहाँ पे हम आपके लिए आ गए एक नया वीडियो लेके, जिसमें हम आपको ऐसे 6 एसेंशियल टिप्स बताएंगे जिसके थ्रू आप लैपटॉप खरीदे और वो एकदम सही निकले। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स वाले वीडियो और एक नए टेक्नोलॉजी की जो आ रही है इसमें उसके अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों जो सबसे नंबर 1 पे आता है हमारे 6 एसेंशियल टिप्स। जैसे बहुत एसेंशियल टिप्स होते हैं आपको एक लैपटॉप बाइंग के लिए, पर हाँ, ये जो होता है जनरल बता रहे हैं आपको, ये एक पर्टिकुलर लैपटॉप के बेसिस पे नहीं बता रहे। जो नंबर 1 पे है वो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। दोस्तों अगर आप मैक यूज करते हैं, लिनक्स यूज करते हैं करेंगे खरीद के, तो आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। हाँ, अगर आप उसको अच्छे से यूज करना जानते हैं तो फिर वो बहुत अच्छा है। पर हाँ, अगर आप जैसे ऑफिस यूज के लिए ले रहे हैं, जनरल वर्क के लिए ले रहे हैं और आप कोई अलग कोडिंग वगैरह नहीं जानते हैं, तो मैं प्रेफर करता हूँ आप लोग के लिए विंडोज 10, विंडोज 8 या विंडोज 7, जिसमें आप आराम से सारे ऐप्स डाउनलोड करके बहुत इजीली इसको रन कर सकते हैं। दोस्तों अभी जो नंबर 2 पे आता है वो है रैम और स्टोरेज। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हम रैम और स्टोरेज को इसलिए लेके आए हैं कि कोई भी आप लैपटॉप ले लीजिए और कैसा भी हो, अगर उसमें रैम और स्टोरेज एफिशिएंट ना हो तो लैपटॉप वो यूजेबल नहीं रह जाता है। आजकल के दोस्तों आप तो देख रहे हो 8 GB, अब गेमर्स जो यूज कर रहे हैं वो 16 GB रैम तक यूज कर रहे हैं। पर हाँ, अगर आप एक नॉर्मल ऑफिस वर्क कर रहे हैं, आपको नॉर्मल यूज के लिए चाहिए, उसमें गेम भी चले और सारे ऐप जितने भी आपको जो भी करना है उसमें सब बहुत ही आसानी से ले, तो आप प्रेफर कर सकते हैं 4 GB रैम जो मार्केट में अवेलेबल है। उसके बाद आप उसमें 2 GB रैम और बढ़वा भी सकते हैं अगर आप चाहें। और जो स्टोरेज है उसके साथ आपको 1 टेराबाइट की जरूर मिलती है। अगर उससे कम की आपको स्टोरेज मिल रही है तो मैं नहीं प्रेफर। दोस्तों यहाँ जो नंबर 3 पे आता है वो है हमारा स्क्रीन। जी हाँ दोस्तों, स्क्रीन जो है आपको मस्ट इम्पॉर्टेंट है लैपटॉप में, क्योंकि मैं यहाँ 6 एसेंशियल टिप्स बता रहा हूँ, यहाँ पे सारे ही 6 वेरी इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। पर हाँ, जो स्क्रीन है उसमें ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट हम बोल सकते हैं, क्योंकि जो स्क्रीन है ये आपको कई बहुत से टाइप की स्क्रीन मिलती है। 11 इंच, 12 इंच एंड देन 13 इंच, 15 इंच एंड देन 18 इंच, इतनी टाइप्स की आपको स्क्रीन मिलती है। अगर आपको नॉर्मल यूज़ के लिए, क्योंकि मैं जनरल यूज़ बता रहा हूँ, जनरल लोगों के हिसाब से, कोई मैं अलग हैकर्स के लिए या फिर कोई गेमर्स के लिए नहीं बता रहा हूँ, तो यहाँ पे आप 15 इंच की स्क्रीन लीजिए जो आपके लिए बेस्ट पड़ेगा। आप आराम से उसमें यूज़ कर पाएंगे उस लैपटॉप में और आपको आँखों में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। दोस्तों जो नंबर 4 यहाँ पे निकल के आता है वो है कीपैड और टच पैड के बारे में। दोस्तों जो कीपैड है, अगर आपका उसमें देख रहे हैं और वो बड़ा है और लैपटॉप में ही फिट बैठा है, आपके फिंगर्स उस पर आसानी से फिट है, तभी उस लैपटॉप को प्रेफर करिए, नहीं तो मत करिए। क्योंकि आप जब वो कीबोर्ड से कुछ टाइप करेंगे तो हो सकता है आपकी फिंगर्स जो है वो थोड़ी चौड़ी हों और एक के साथ 2 बटन दब जाए और 2, तो उसमें आपको प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। फिर आपको मेल कंपोज करने में दिक्कत होगा और बहुत सारे टाइपिंग प्रॉब्लम्स आपको आने वाले हैं अगर आपने कीपैड अच्छा नहीं लिया है। उसी प्रकार आपके जो माउस पैड है जो टच पैड है वो भी वो आपके लिए अच्छा होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए। ये कई बार होता है कि उसकी सेंसिटिविटी इतनी हाई होती है कि आप थोड़ा सा भी अगर आप टच पैड पे क्लिक करते हैं या फिर उसको उस पर थोड़ा सा ड्रैग करते हैं तो वहाँ पे आपका जो माउस कर्सर है और पॉइंटर को काफ़ी ज़्यादा डिस्प्लेस होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप ऐसा लीजिए जो एक एवरेज काम करे, जो बहुत अच्छा ना हो बहुत खराब भी ना हो। दोस्तों यहाँ पे हम एक बात आपको एक बार बता देना चाहते हैं जो हम शुरुआत में कहना भूल गए थे। बात ये है कि यहाँ पे जो हम आपको बता रहे हैं वो सिर्फ 40,000 तक की ही रेंज के लिए लैपटॉप के बारे में बता रहे हैं। अगर आप उससे के ऊपर जाते हैं तो आपको सारे स्पेक्स बहुत ही अच्छे से मिलते हैं। 40,000 तक में होता है कि लैपटॉप में कभी कुछ मिलता है, कभी कुछ मिसिंग होता है, उसके लिए यहाँ पे हम एक जनरल लैपटॉप के बारे में आपको स्पेक्स बता रहे हैं। तो जो नंबर 5 पे आता है वो है हमारा प्रोसेसर। दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो आपने बहुत नाम सुना होगा, इंटेल कोर लेना चाहिए। वैसे दोस्तों बहुत सारे प्रोसेसर आ गए मार्केट में और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। एवरेज यूज के लिए i3 8th जनरेशन और i5 7th जनरेशन परफेक्ट है, बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको इंटेल प्रोसेसर नहीं लेना है तो आप जा सकते हैं AMD के Ryzen मोबाइल पर, वो भी बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, काम अच्छा कर रहा है और आज के लैपटॉप में तो बहुत ज़्यादा फेमस हो चुका है वो। दोस्तों यहाँ पे जो अंतिम टॉपिक है हमारा नंबर 6,
वो है बैटरी। दोस्तों आप सब आपको मिल जाए, सारे प्रोसेसर अच्छा रहे, रैम रहे, सब अच्छा रहे, पर आप बैटरी के मामले में कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करिएगा। आप एक बार हार्ड ड्राइव स्टोरेज के मामले में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, आप प्रोसेसर के मामले में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, स्क्रीन के मामले में आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, बट बैटरी के मामले में आप कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए, क्योंकि आपको अगर बैटरी लाइफ नहीं मिलेगी, आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी आपको। आप लैपटॉप को चार्ज करोगे बहुत देर तक, उसके बाद काफ़ी जल्दी ड्रेन आउट कर जाएगा, फिर आपके जो ऐप्स है वो अच्छे से वर्क नहीं कर पाएंगे। आप अगर कोई काम कर रहे हैं उसी समय आपको अर्जेंटली चार्ज में लगाना पड़ेगा। बैटरी कम से कम इतनी लेनी चाहिए कि वो 8 आवर्स की उसमें बैटरी लाइफ रहे और वो अच्छे से चले। दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको 6 एसेंशियल टिप्स बताए लैपटॉप बाइंग के लिए, पर दोस्तों इन सब के साथ सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसको आपको ध्यान में ज़रूर रखना है, वो है माइंड द ब्रांड। दोस्तों जी हाँ दोस्तों, आपको ब्रांड को ज़रूर ध्यान में रखना है, क्योंकि ये मोबाइल की तरह अभी इस लैपटॉप के फील्ड में इवोल्यूशन नहीं आया है कि जैसे रियलमी हो गई, शाओमी हो गई, वीवो और बहुत इवोल्यूशन कर दिया है फ़ोन में, काफ़ी कम प्राइस है, बहुत ज़्यादा कुछ दे रहे हैं, पर अभी भी लैपटॉप के उसमें लैपटॉप की फील्ड में अभी भी ऐसा कुछ नहीं आया है। इसमें अभी भी बहुत लिमिटेड थिंग्स मिल रही हैं और 40-50 हज़ार में। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। चलते चलते एक बार फिर से आपको याद दिला दे रहे हैं कि सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे, और हाँ अपने कमेंट की बात जरूर कमेंट में लिखिए कि मैं ऐसा क्या टॉपिक भूल गया जो आपको उसमें इंक्लूडेड चाहिए था वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।